आप लोग देख रहे हैं तशरीफ पर तमाम हमारे कभी फहरिस्त है मैं वक्त को मद्देनजर रखते हुए इसको फखर के लिए कलाम इमामुल कलाम हुजूर सय्यदी सरकार आला है कलाम पर तमीर पढ़ने की सादा दुरुशीफ में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसका बेस थोड़ा सा कम कर रहे हैं भाई गम से छुटकारे को काफी है हमारा तेरा किस तरह से इमाम ने अपनी शायरी हुजूर गौसे पाक की तो शान गम से छुटकारे को काफी है हमारा तेरा बज़्म आलम में है मौजूद उजाला तेरा थोड़ी सी आवाज दोनों माइक की आवाज बढ़ाओ, बड़े वाले भैया छोटे वाले भैया दोनों की बढ़ाओ, आवाज बढ़ा ऊंचे ऊंचों के सैरों से कदमाला तेरा ऊंचे ऊंचों के सैरों से कदमाला तेरा ऊंचे ऊंचों के सैरों से
सरकार दो आलम है वजीफा तेरा कल्बे मुर्दा को जिला देता है खुतबा तेरा कल्बे मुर्दा को जिला देता है खुतबा तेरा जब तो देखो तो खतर रहेगा है शेरा तेरा चाहत जिस हिमायत का हो बच्चा तेरा शेर को फतेह मिलाता है गोता तेरा जिंदाबाद जिंदाबाद कोता तेरा शेर को फतेह मिलाता है कोता तेरा के गाज़े इश्क से चेहरे निखारे जाते गाज़े इश्क से चेहरे निखारे जाते सख्त हालात में बेशक है सवारे जाते अलग से है माशाअल्लाह नारे तकबीर नारे रिसालत निस्बते गौसे आज़म फैज़ाने बगदाद शरीफ जश्ने गौसुल वरा बहुत अच्छा कशिर तक में